In this video, we'll learn more about a clock. We'll learn how many units are there in a clock, what are the various hands of a clock, and so on. So, see, there are 12 numbers written on a clock, on the face of a clock, as you can see, 1 to 12. And there are two hands, three hands actually, but in this chapter, we'll see, we'll practice everything with two hands only. So what are the three hands of a clock? Hour hand, which is the shortest, then minute hand and seconds hand. So there are three hands of a clock. Now suppose you have to, it is written that I get up at 6 o'clock in the morning. Now you have to draw the clock for, you have to draw the time for 6 o'clock. 6 is the hour, so hour hand will be at 6. Usko chota draw kiya. And when it is exactly 6 o'clock, then the minute hand will be at 12. So this is 6 o'clock. Next time is I have my breakfast at 7:30 in the morning. So 7 hour hai. Is wajah se आवर हैंड 7 में रहेगा. अब मिनट्स हैंड को कहाँ देंगे? सो 30 के लिए यू मस्ट नो दिस. ओके, यू कैन डू लाइक दिस. 30 by 5, 30 divided by 5 6 होता है. तो इसका मतलब यहाँ पर 6 के 6 नंबर 6 डिजिट के ऊपर हम लोगों को मिनट हैंड शो करना होगा. सो दिस इज़ द टाइम 7:30. So what I did, I divided the time given in minutes by 5, 30 divided by 5. Then you'll get your answer. The next time is 1 o'clock. I come back from school at 1 o'clock in the afternoon. So when it is exactly 1 o'clock, jab koi time mein 30, 45 is tarah se nahi hai, to hum log minute hand hamesha 12 ke upar dikhayenge. एंड आवर हैंड विल बी एट 1. आवर हैंड को हमेशा छोटा ड्रॉ करना. नेक्स्ट टाइम इज 5:30 इन द इवनिंग. सो 30 के लिए क्या करना होगा? 30 divided by 5 6. और 5 में सबसे पहले आवर हैंड एंड देन 6 में मिनट हैंड. सो दिस इज द टाइम 5:30. सिमिलरली यू विल ड्रॉ द क्लॉक फॉर 10 o'clock. Now the next question is, what time in hours? So what time is shown here? Hour hand 3 pe hai aur minute hand 12 pe hai. It means this is 3 o'clock. So this is how you will write o'clock. O likh ke ek apostrophe and then clock. So this is 3 o'clock. Don't read as 30 clock. This one is 8 o'clock. So you'll write on your own. Similarly, try to write the answer for these. I'll check in WhatsApp. There are dash hours in a day. You already know this. There are 24 hours in a day. The long hand of a clock measures. Long hand means this hand. This measures the minutes. So the long hand of a clock measures minutes. Short hand measures hours. There are dash numbers on the face of a clock. You have already seen it. There are 12 numbers. Now there are quite a new terms. So not exactly new terms, but new concepts. So 12 to 1. Isme bhi bahut sara marks diya hua hai. So if I'll write like this, this is 12. And this is 1. So 12 से 1 में जाने के लिए कितना divisions cross करना पड़ रहा था? 1 division, 2, 3, 4 and 5. इसका मतलब 12 से 1 में 5 units आ गया. फिर 1 से अगर 2 में जाएंगे तो this is 2. So कितना cross करना पड़ रहा है? 1, 2,
थ्री फोर फाइव, फिर से फाइव यूनिट्स। इसका मतलब हर एक डिजिट क्रॉस करने के लिए वी हैव टू क्रॉस फाइव यूनिट्स। सो फॉर क्रॉसिंग टू डिजिट्स देर आर फाइव यूनिट्स। सो इसी तरह से पूरा 12 तक है यहाँ पर। तो इसका मतलब टोटल कितना डिविजन्स होता है, 12 इंटू 5 60 डिविजन्स होता है। सो दीज स्मॉल यूनिट्स आर कॉल्ड 60 मिनट्स। ये जो छोटा छोटा होता है जो डिविजन्स हम बोल रहे हैं, तो ये 5 यूनिट्स मतलब 5 मिनट्स है। सो टू कंप्लीट 1 आवर द शॉर्ट हैंड, जब यहाँ से सपोज 1 में आएगा, अभी 12 में और ये 1 में आएगा, तो तब तक ये पूरा लॉन्ग हैंड एक राउंड कंप्लीट कर लेगा। इसका एक राउंड कंप्लीट करने का मतलब होता है 60 मिनट्स कंप्लीट करना। सो दैट इज़ व्हाई 1 आवर इक्वल्स टू 60 मिनट्स। क्योंकि जब तक शॉर्ट हैंड एक नंबर से दूसरे नंबर तक आएगा, तब तक मिनट हैंड का 1 राउंड कंप्लीट हो जाएगा। सो 1 आवर इक्वल्स टू 60 मिनट्स। सी इट इज रिटन हियर, द आवर हैंड टेक्स 60 मिनट्स टू मूव फ्रॉम वन नंबर टू द नेक्स्ट नंबर, एंड द बिग यूनिट्स आर कॉल्ड आवर्स। जैसे यहाँ 12 लिखा था और यहाँ 1 लिखा था, तो ये जो छोटा छोटा था ये सबको मिनट्स बोलते हैं, और ये जो बड़ा बड़ा लिखा रहता है इसको आवर्स बोलते हैं। Now we'll go through the worksheet, worksheet 2. The first question is, look at the given clock. How many minutes will the minute hand take to move from 12 to 1? Now what I am doing is, I'll draw a clock here. So see how you will draw a clock in your copy. Write 12, फिर 12 के ठीक opposite में लिखना 6. फिर उसी तरह से इन दोनों के बीच में एग्जैक्टली यहाँ पर यू विल राइट 3, और 3 के अपोजिट में यू विल हैव टू राइट 9। फिर इक्वल स्पेस देकर आई विल राइट 1 एंड 2। इन दोनों के बीच में 4 और 5 आएगा, फिर से इक्वल स्पेस छोड़कर 4 एंड 5। फिर इक्वल स्पेस छोड़कर 7 एंड 8, एंड देन यू विल राइट 10 एंड 11। सो हो गया 11 नंबर्स। नाउ द क्वेश्चन इज, मिनट हैंड को 12 से 1 में जाने में कितना टाइम लगेगा। सो इसको 12 से 1 में जाना है लाइक दिस। तो हम लोगों को पता है कि दो नंबर के बीच में 5 मिनट्स का गैप होता है। सो हाउ मेनी मिनट्स विल द मिनट हैंड टेक टू मूव फ्रॉम 12 टू 1? सो 1 का आंसर होगा, इट विल टेक 5 minutes. Then next question is question number B. How many minutes will it take to move from 12 to 4? So 12 से 4 आने में उसको कितना टाइम लगेगा? So you'll have to see like this. यहाँ से यहाँ आने में 5 मिनट, फिर और 5 मिनट तो 10 minutes. Then plus 5, 15. And plus 5, 20 मिनट्स लग रहा है। या ऐसे सोच सकते हैं कि 12 से 4 आने में उसको कितना डिविजन्स क्रॉस करना पड़ रहा है, 1 2 3 4, तो 4 इनटू क्या करेंगे 5, सो विच इज़ इक्वल्स टू 20 मिनट्स। सो आई विल राइट, इट विल टेक 20 मिनट्स। सिमिलरली आई विल डू अनदर वन, क्वेश्चन नंबर 8, how many minutes will it take to move from 3 to 9? So 3 ye raha aur 9 ye raha, kitna divisions hua, 1 2 3 4 5 6, 6 divisions cross karna pad raha, 6 numbers. So I'll find the answer by multiplying it with 5, 6 into 5 30, so I'll write it will take 30 minutes. सो मिनट्स का कैलकुलेशन के लिए एक एक इंटरवल जब क्रॉस होता है तो 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्यों? क्योंकि हम लोगों को पता है कि
हर दो डिजिट के नंबर बीच में 5 units होता है. सो यू विल सॉल्व द फर्स्ट क्वेश्चन लाइक दिस ओनली. नाउ मूविंग ऑन टू द सेकेंड क्वेश्चन विच इज़ फिल इन द ब्लैंक्स. देर आर डैश मिनट्स इन 1 hour. यू विल राइट द आंसर ऑन योर रूम. द आवर हैंड टेक्स डैश आवर्स टू मूव फ्रॉम 2 to 5. तो आवर हैंड को 2 से 5 जाने में कितना आवर्स लगेगा. 2 है, 2 से 3 में आएगा, 3 से 4, 4 से 5, 3 घंटा लग रहा है. सो आई विल राइट 3 hours. द आवर हैंड टेक्स डैश आवर्स टू मूव फ्रॉम 12 to 7. 12 से 7 जाने में सिर्फ ये गिन लेना है कि कितना इंटरवल्स क्रॉस हो रहा है, उतना आवर्स लगेगा. इसमें हम लोग 5 से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, क्योंकि 5 से मल्टीप्लाई हम लोग कब कर रहे थे, जब आंसर्स मिनट्स में चाहिए था. लेकिन हेयर द आंसर्स आर इन आवर्स ओनली, सो वी डोंट हैव टू मल्टीप्लाई द नंबर्स विद 5. सो यू विल डू दीज क्वेश्चन, दीज 2-3 क्वेश्चंस ऑन योर ओन. क्वेश्चन नंबर ई, द आवर हैंड कंप्लीट्स डैश राउंड्स इन 1 day. तो आवर हैंड एक दिन में कितना बार पूरा इस तरह से राउंड कंप्लीट करता है. सो एज यू नो देर आर 24 hours इन अ डे, और एक राउंड में वो 12 hours कंप्लीट करता है. तो 24 divided by 12, 2 rounds. तो वो एक दिन में 2 rounds कंप्लीट करेगा, बिकॉज एक राउंड में वो सिर्फ 12 hours कवर कर रहा है. दो बार घूमेगा तभी तो 24 होगा ना, इस वजह से. सो प्लीज़ वॉच द वीडियो वेरी केयरफुली, बिकॉज दीज कंसेप्ट आर अ लिटिल बिट डिफरेंट फॉर यू, एंड सॉल्व ऑल द क्वेश्चन लाइक आई हैव डन इन द कॉपी.